हेलो फ्रेंड्स, मैं कौशलेंद्र प्रताप सिंह। आप ये नज़ारा देख रहे हैं मेरे पार्क का है। मैं बहुत आराम से बैठा हुआ हूँ, पर मुझे अचानक से याद आया कि केरला में आपदा आई हुई है। तो मैंने चंद लाइनें कुछ सोची है जो मैं आपको सुनाना चाहूँगा कि बारिश और बाढ़ से केरल हुआ बेहाल। बारिश और बाढ़ से केरल हुआ बेहाल, उसकी मदद करो मत पूछो बस हाल। उसकी मदद करो मत पूछो बस हाल। तुम तो आराम से बैठकर घर पे खा सकते हो खाना। वहाँ सब बह रहा है, किसी के नसीब में नहीं एक अन्न का दाना। माना बहुत कहते हैं, क्या करें यहाँ से? आओ बताता हूँ कान में, दे सकते हो छोटी राशि दान में। कर दो थोड़ी मदद देशवासी के नाम पे, पूरा देश सलाम करेगा तुम्हारे इस काम पे। भूख से रो रो कर हो गया है बुरा हाल। भूख से रो रो कर उनका हो गया है बुरा हाल। आंसुओं से गीले हुए गाल, तुम्हारी मदद से उनको मिल सकती है रोटी और दाल। बारिश और बाढ़ से केरल हुआ बेहाल, उसकी मदद करो मत पूछो बस हाल। मत पूछो बस हाल, मत पूछो बस हाल। मैं कौशलेंद्र प्रताप सिंह, धन्यवाद आपका। और लाइक करें, सब्सक्राइब करें। मेरा पैदल चैनल है, मैं चाहता हूँ आपका सपोर्ट। धन्यवाद।